तो अभी हम लोग अभी सोनपापड़ी लेके तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को मेरे इस नए ब्लॉग में। तो आइए चलते हैं आगे के ब्लॉग में क्या होता है देखते हैं। तो फिलहाल चलिए आगे के क्या होता है देखते हैं। तो हम अभी घर से निकल चुके हैं। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल मेरा दोस्त आ चुका है। मेरे दोस्त ने अभी स्कूटी में एग्जॉस्ट लगाया है, तो उसका रिएक्शन क्या होता है लोगों का साउंड सुन के वही दिखाते हैं। रुकिए, तो फिलहाल ये रहा कुछ एग्जॉस्ट इसने ये वाला लगाया है। और इधर में इसका एंट्रोक है स्कूटी, देख लीजिए। इधर में थोड़ा मॉडिफाई किया है और कुछ नहीं। और इसका एग्जॉस्ट का साउंड, ये रहा एग्जॉस्ट का साउंड दिखाओ। लोगों का रिएक्शन क्या होता है देखते हैं, चलिए आगे। दोस्तों हम लोग गुजान का चाराली पहुंच चुका है अभी। तो अभी हम लोग जा रहे हैं गुजान का घाट। तो भाई लोग घूम घूम के बहुत देखते हैं, लेकिन एग्जॉस्ट का साउंड सुन। तो फिलहाल गुजान घाट का रास्ता कुछ इस तरह से है और आगे आपको पुलिस थाना मिल जाता है। तो तो फिलहाल दोस्तों अभी हम लोग पहुंचे हैं गुजान घाट पर। तो आगे गुजान घाट का व्यू आपको दिखाते हैं। ये हम लोग गुजान घाट पे है। तो बहुत ही बढ़िया प्लेस है इधर में, आप लोग गुजान में आना। और एक गुजान घाट का आपको एक तो मंदिर मिलता है इधर में। अभी नया नया पत्ता हुआ है इसमें पेड़ पे, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और कुछ व्यू इस तरह से आ रहा है, बहुत ही सुंदर आ रहा है। आगे तो और एक घाट मिलेगा हम लोग को उधर, तो चलिए उधर चलते हैं। अभी फ़िलहाल बहुत ही मज़ा आ रहा है इधर में, मस्त लग रहा है इधर का व्यू। पानी बहुत ही ज़्यादा सूख गया है दोस्तों, अभी पिकनिक प्लेस के लिए बहुत ही बढ़िया जगह है इधर में। तो अभी हम लोग जाने वाले, फिर दूसरा एक घाट है उधर में, बैक साइड में और एक दिखाते हैं आप लोगों को। कुछ उधर आप लोग देख सकते हैं, उधर चलते हैं। तो फिलहाल अभी हम लोग जा रहे हैं दूसरा घाट पे। देखिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा भीड़ है आज गुजान में। इस तरह से एक बहुत ही बड़ा बस इधर में घुसा हुआ है और आगे तो गाड़ी है दोस्तों। आप तो देख ही सकते हैं मेरे बैक साइड में कितना सारा गाड़ी है। बहुत ही ज़्यादा लोग आज आ चुके हैं गुजान घाट पर दिखाने के लिए, और बहुत ही ज़्यादा धूल उड़ रहा है। तो आगे भी दिखाते हैं आप लोगों को व्यू, नदी का कुछ व्यू दिखाते हैं। तो दोस्तों फिलहाल अभी हम दूसरा घाट पर पहुँच चुका है इधर में। तो बहुत ही ज़्यादा भीड़ है, इधर आके देख रहा है तो इधर बहुत आप लोगों का पिकनिक हो रहा है आगे में। और कुछ लोग नाच भी रहा है इधर में, और बोट में घूम रहा है कुछ लोग। तो दिखाते हैं आप लोगों को, बैक साइड में कुछ व्यू इस तरह का है। और हम लोग कुछ चिप्स उस लाए इधर में, तो इस तरह का कुछ व्यू है इधर में, देख सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल सनसेट हो रहा है, अभी और भी मस्त लग रहा है इधर का व्यू। तो अभी हम लोग इधर में बैठ के कुछ दुकान से ये सब लाया, तो चिप्स और ये अभी फिलहाल ये खाने वाला है। और उधर देखिए आप लोगों को कुछ पिंक कलर का दिख रहा होगा, अभी हम लोग को उठू लाने जा रहा है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अभी सोनपापड़ी लेके आते हैं, जो पिंक कलर का बोल रहा था आगे उधर। तो वो चाचा उधर से भाग रहा है बहुत दूर। तो जा, ये पिंक कलर कितना का है? 10 का। 10 का है। तो हमको 10 वाला एक ही दीजिए। देखिए दोस्तों मस्त लग रहा है इधर का एक। तो अभी हम लोग पैसा दे दिया, इसीलिए एक पकड़ के छील के ले लिया हम लोग। का कुछ व्यू इस तरह से मस्त लग रहा है दोस्तों।
नदी का व्यू इस तरह से है। और एक फ़िलहाल हम लोगों ने एक ले ही लिया है। और उस तो देख सकते हैं आप लोग, तो ऐसे देख ही सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। तो हम लोग खिलाते हैं इसको, खाते हैं कि नहीं। दोस्तों इसको बहुत मज़ा लगाया होगा इसलिए खा लिया इसने। और एक है इसको भी ये भी खिलाते हैं। तो दोस्तों अभी तो फ़िलहाल गुजन घाट का व्यू आप लोग देख लिए होंगे। तो अभी हम लोग गुजन घाट से जा रहे हैं फ़िलहाल। तो आगे चलिए देखते हैं और क्या क्या होता है वीडियो में। साइड में देख लीजिए आप, अभी बहुत ही बढ़िया सनसेट हो रहा है। और गाड़ी देख सकते हो दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा गाड़ी आ जाए है। लेकिन इधर में कुछ आदमी इतना ज़्यादा नहीं है, बस सब घूम रहा है उधर, कहीं कहीं घूम रहा है। इधर में भी बहुत गाड़ी भी होगा। और आगे सनसेट तो बहुत बढ़िया हो रहा है, देख सकते हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है सनसेट। हम लोग गुजन घाट से निकल रहे हैं। तो आगे चलिए आप गुजन घाट और कहाँ जाते हैं वो दिखाते हैं आप लोगों करेगा। तो फिलहाल सनसेट का व्यू आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लग रहा है सनसेट। तो अभी हम लोग एक जगह में जा रहे हैं जो इधर में पिकनिक उकनिक खाया जाता है। ज़्यादा लोग इधर में नहीं जाते। तो अभी हम लोग जा रहे हैं इधर घूमने के लिए, देखते हैं क्या होता है आगे जाके, लोग मिलता है कि नहीं आगे जाके देखते हैं। दोस्तों मैं फ़िलहाल अभी बहुत ही बढ़िया एक प्लेस में आ चुका हूँ। इधर का व्यू बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा जंगल है। और मैं सोच रहा हूँ इधर ही पिकनिक खाने के लिए आज इस बार आ जाऊँ। फ़िलहाल इस जगह में कोई ज़्यादा आदमी नहीं है, कुछ लोग पिकनिक खा रहे हैं। उधर में तो बहुत ही ज़्यादा लोग पिकनिक खा रहा था और इधर में उतना ज़्यादा नहीं है। तो इधर का व्यू लेकिन बहुत ही बढ़िया है। तो आप लोगों को दिखाते हुए बैक साइड में, तो आप तो ऐसे देख ही रहे होंगे। और बैक कैमरा करके आप लोगों को एक व्यू दिखाता हूँ। तो ये स्कूटी हम जिसमें आया था, इधर से आप आ सकते हैं। और इस व्यू नज़ारा इसका इस तरह से है। मैं सोच रहा हूँ अभी इस बार पिकनिक खाने के लिए इधर ही आ जाऊँ। तो सनसेट अभी हो चुका है और थोड़ा ही बाकी है, उसके बाद पूरा सूरज डूब जाएगा। तो इधर का व्यू बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, मस्त लग रहा है, चारों तरफ जंगल है। तो दोस्तों फ़िलहाल ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक करना और प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और इधर में कुछ शेयर भी कर देना और एक कमेंट भी कर देना दोस्तों। तो नए ब्लॉगर हैं तो हम कुछ सपोर्ट करना दोस्तों। आगे मैं और भी ज़्यादा आपके लिए कंटेंट और ब्लॉग लेके आऊँगा। तो चलिए बाय।